ऑस्ट्रेलिया और भारत के बीच चल रहे दूसरे टी20 मुकाबले में भी बारिश ने खलल डाल दिया है। बारिश की वजह से मैच रुक गया है, जिसकी वजह से कप्तान विराट कोहली काफी निराश नजर आ रहे हैं, क्योंकि पहला मुकाबला भी भारत बारिश की वजह से ही हारा था और इस बार बारिश की वजह से खेल फिर से रुक गया है। हालांकि भारतीय टीम ने फील्डिंग बहुत अच्छी की है। शुरुआत में ऋषभ पंत और बुमराह ने कैच जरूर छोड़े, लेकिन उसके बाद भारतीय टीम ने बेहतरीन फील्डिंग की। लेकिन ऑस्ट्रेलिया के बल्लेबाज एक के बाद एक पवेलियन लौटते चले गए। ऑस्ट्रेलिया ने 7 विकेट गंवाकर 132 रन बनाए। ये मुकाबला बहुत ही लो स्कोरिंग नजर आ रहा है, लेकिन विराट कोहली बारिश की वजह से खेल रुकने से काफी निराश नजर आ रहे हैं।